रात्रि। आज शाम का टाइम 7 बजे का। हम लोग कनाडा की कोस्ट पे हैं, सेल करते हुए। बहुत प्यारा नज़ारा, काले बादल और ये समुद्र हमारा, और ये शिप आगे बढ़ते हुए, पानी काटते हुए, ठंडी ठंडी हवा कनाडा के कोस्ट पे। बहुत अच्छा लग रहा है। और ये हमारा शिप, आउटर डेक, ओपन डेक। ये बेड्स गेस्ट के लिए, और ये हमारी लाइफ बोट्स ऊपर। ज्वेल ऑफ द सीज, वेरी नीट एंड क्लीन। रॉयल कैरिबियन, द बेस्ट क्रूज टू क्रूज।